हेलो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ, घंटी को जरूर बजाएं ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। What the fuck, इस चैनल में ये सब नहीं करना था। लोग नहीं, उनको पसंद आएगा तो वो लाइक सब्सक्राइब कर लेंगे। Just shut up and start. Hello everyone, how's it going on? First of all, trigger warning. This video is about one sensitive fucking issue. So if you feel like कि ये वीडियो आपको ट्रिगर करती है, then I'm deeply sorry about that. But I genuinely feel कि इसके बारे में बात होना बहुत ही आवश्यक है. And that's why I could not resist. So yeah, let's start. I mean, I've talked about this in one of my videos कि how marriages in India are fucked up, man. It's quite fucked up. We often think कि इसका नुकसान सिर्फ दो लोगों को होता है, but नहीं, इसका नुकसान अगले जनरेशन को भी होता है. And I'm talking about us. I mean, I want to make relatable videos, but I really don't want you to relate to this. But unfortunately, मुझे कहना पड़ेगा कि maximum people who are watching this will relate to it because that's just true. I mean, that's the reality. What I'm talking about is domestic violence. और वायलेंस का मतलब सिर्फ फिजिकल नहीं होता। ऐसी बहुत सी कम फैमिलीज है जिनको मैं जानता हूँ जहाँ पे पेरेंट्स के रिलेशन हमेशा अच्छे ही रहते हैं और वहां पे कभी भी अब्यूज नहीं होता है और उसका जो इफेक्ट पड़ता है बच्चों पर वो इतना खराब होता है, it fucking ruins the entire childhood. I have talked to so many friends of mine, including myself, and the impact it has done is terrible. और उससे निकलने में बहुत वक्त लगता है. And to be honest, उससे आप कभी निकल ही नहीं पाते हो. You always stay there. You just learn to survive eventually because तुम्हें भी दुनिया में कुछ करना होता है. And that's just true. I've been a victim of this personally. एक जो बच्चा होता है ना, चाहे वो स्कूल गोइंग क्यों ना हो, वो कॉलेज गोइंग क्यों ना हो, या वो उससे भी बड़ा हो चुका हो, उसका होप ना उसके पेरेंट्स से बहुत जुड़ा होता है. अगर उसके पेरेंट्स उसमें बिलीव करते हैं ना तो वो कुछ भी कर सकता है एंड वाइस वर्सा. अगर उसका वो होप टूट जाए तो वो कुछ भी करने का लायक नहीं रहता, उसके अंदर हिम्मत ही नहीं बचती. आई मीन, ग्रोइंग अप आई फेस द सिमिलर थिंग मैन, स्टफ व्हिच आर कॉमन मैन. एंड व्हाट हैपेंड इज दैट मैं ऐसा बच्चा था, बच्चे नहीं होते जो ना ही मतलब क्लास में गुंडे ही भी नहीं है और ना ही फर्स्ट आ रहे, मतलब वो बीच में कहीं पिसे हुए. मैं स्कूल में हगने चला गया, वहां पे दीवार की पपड़ियों में इंडिया का मैप ढूंढ रहा हूँ, ड्रैगन ढूंढ रहा हूँ. आई वॉज जस्ट डूइंग दैट. आई वॉज नॉट स्टडीइंग. स्कूल भी नहीं था कि मैं कोई गुंडागर्दी कर रहा था. मैं स्कूल में बच्चों से भी बुली हो रहा था, टीचर से भी डांट सुन रहा था और घर पे भी. इट्स फक्ड अप. I mean, think about it. And I don't think that you need to think about it because majority of us, we have been through it and probably we are still going through it. And I felt like, चलो ठीक है, ये तो हो ही रहा है. I mean, इसका solution क्या है, इसका way forward क्या है? मुझे ऐसा लगता है दुनिया की maximum चीजें पैसे से solve हो जाती हैं. When I become independent, when I stand on my own, I'll be liberated. I'll be in a position to give myself that private space so that I survive in this world. And that's what I want to tell you guys as well. I mean, use it as your inspiration. I mean, this fucking thing on a daily basis kind of pushes me to work hard, kind of really like shoves me on my ass, really do something great because that will be my escape. I mean, don't lie. Majority of us want to do big in life so that we can escape this shit. Let's be honest. Because if we earn, if we become something, वो ना टिकल डाउन होके घर पे भी जाएगा और फिर सब कुछ ऐसे हैप्पी हैप्पी चोकोबार चोकोलावा केक ऐसा हो जाएगा. That's true. On a serious note guys, ये जो चीज होती है इसका आपके मेंटल हेल्थ पे बहुत बुरा असर पड़ता है, बहुत ही बुरा असर पड़ता है. इसलिए बहुत जरूरी है कि आप दोस्त बनाओ, अच्छे क्वालिटी दोस्त आपके पास होने चाहिए जिनसे आप कभी कभी चीजों को शेयर कर पाओ. लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप दूसरों के लिए टॉक्सिक हो जाओ. दुनिया उगते सूरज को ही सलाम करती है. सो बी अ हैप्पी पर्सन. माइंड डिस्ट्रैक्ट करो, माइंड को स्ट्रांग बनाओ. ये जो टाइम है ये काम करने का टाइम है. अगर तुम अभी घर के लफड़ों में फंस के मेहनत करना छोड़ दोगे तो तुम इसमें फंस के रह जाओगे. That's just true. So what we can learn, especially we male can learn, is that हम वो चीज ना करें ताकि हमारे बाद का जनरेशन जो है ना वो भी ruin ना हो. Now how fucked up the marriages are, इसके बारे में भी कभी और बात करेंगे. अभी बस मुझे हमारे बारे में बात करनी थी. I understand ये सोच के कैसा लगता है कि जो minority happy families जो हैं उनको देख के कि यार ये लोग इतना साथ में खुश कैसे रह लेते हैं. Why can't I be like this? I understand that feeling. I completely understand.
but then things do change eventually. But in the meantime, my advice is that please be happy. First of all, I'm not happy all the time, but I do feel that sometimes in life, in some phases of life, being happy could be a voluntary act. ये नहीं कह रहा जबरदस्ती, पर आप खुद को इंड्यूस कर सकते हो खुश रहने के लिए, क्योंकि उस प्रोसेस में खुश रहना भी बहुत इंपॉर्टेंट है. While we are hustling to make it in life. If you want to stay connected with me, मैं अपना इंस्टाग्राम लिंक कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा. आइए बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं. तब तक के लिए टाटा.